आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके इन्फिनिक्स नोट 30 में साउंड नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स में नीचे आइए, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करिए। क्लिक करेंगे तो ये मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन वॉल्यूम, नोटिफिकेशन, अगर ये सारे वॉल्यूम म्यूट हैं तो इन्हें आगे करके फुल करिए। तो इस तरीके से फुल करने के बाद ऊपर ये DND आएगा, डू नॉट डिस्टर्ब आएगा, इस पर क्लिक करिए। DND अगर आपके फ़ोन में ऑन है तो इसे ऑफ करिए। तो अब ये साउंड चेक करिए, एक बार कम है तो आगे करके फुल करिए। और अब चेक करिए साउंड आ रहा है, बट अगर फिर भी नहीं आएगा तो फ़ोन की सेटिंग में सबसे नीचे आइए, नीचे स्क्रॉल करेंगे, ये सिस्टम आएगा, सिस्टम पे क्लिक करिए। सिस्टम में नीचे आइए, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करिए। अब आएगा ये रीसेट कैलिब्रेशन पैरामीटर्स, इस पर क्लिक करिए, नीचे ओके करिए। ओके करने के बाद फ़ोन का लॉक पैटर्न पासवर्ड डालिए और अब आपका फ़ोन एक बार रिबूट होगा, बंद होकर अपने आप ऑन होगा। तो बस ये ओके करिए। ये करेंगे कोई डेटा आपके फ़ोन से कुछ डिलीट रीसेट नहीं होगा। तो ये करने के बाद बैक आ जाइए, तो ये ओके करिए, फ़ोन रीस्टार्ट होगा। और अब चेक करिए फ़ोन में से साउंड आ रहा है, बट अगर साउंड नहीं आएगा फिर भी तो आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर इशू है, स्पीकर में प्रॉब्लम है, तो वो आप किसी रिपेयरिंग शॉप या फिर किसी अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर पे दिखा सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।